अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम टॉर्च लाइट को रिपेयर करना और इसको रीन्यू करना सीखेंगे कि किस तरह इसको एक पुरानी लाइट को रीन्यू किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं कि किस तरह हम इसको दोबारा रीन्यू कर सकते हैं। जैसे हमारे घर में अक्सर टॉर्च लाइट ख़राब पड़ी होती है तो हम उस वो ज़ाया हो जाती है। तो आज हम इसको दोबारा इस्तेमाल में लाने का तरीका सीखेंगे।
वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़।